हेलो क्लास, टुडे वी विल डिस्कस थ्योरी ऑफ डायमैग्नेटिज्म। यू नो दैट व्हेन ए मटेरियल इज प्लेस्ड इन एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड देन इट्स बिहेवियर चेंजेस। सम ऑफ द मटेरियल्स गेट अट्रैक्टेड फेबली टुवर्ड्स एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड और सम गेट रिपेल्ड to the opposite direction of magnetic field. So here we will discuss diamagnetic materials which get repelled by the external magnetic field and the force of repulsion is weak. Okay, before that you must have a clear idea in your mind that electrons revolve around the nucleus and electron being a negatively charged particle is under the effect of Coulombic attraction. So if we take here electron which is negatively charged and you know the nucleus is positively charged, so if Z is the atomic number then Ze plus Ze will be the charge on the nucleus and this electron revolve under this attractive force which act as centripetal force. Okay. Now electron being a charged particle will constitute an Amperian loop. Okay. And due to that there will be a magnetic dipole moment that is given by this relation. If you don't have your basics cleared then go in the previous video, see the previous video lecture and clear your basics. Okay, and the magnetic dipole moment and angular momentum are related with this formula and L equal to NH cut. Here this is the magnitude and H is the Planck's constant. This is the outcome of Bohr theory. And n is the order of orbit. If it is ground state then n will be equal to 1 and h cut is h by 2 pi. So if we take n equal to 1 then you will get magnetic moment for the ground state of hydrogen atom and that is called Bohr magneton which is represented by mu b. So we will discuss to explain the diamagnetism. We will consider this motion of the electron around the nucleus. Okay class, diamagnetic materials are those which have paired electrons. Okay, so suppose this is the orbit and two electrons are present here, then one will be in clockwise direction and another will be in anti-clockwise direction. So we will consider both these electrons and see what will happen when this pair of electron is subjected to external magnetic field. So firstly see what is happening here. Take one electron, the charge on electron is E and the radius of this orbit is r. This radius is r. For simplicity we are assuming that this orbit is circular orbit. Okay, then the force, the centripetal force fc, this will be equal to mv square by r. Or if you write it in terms of angular velocity then you know that the velocity is equal to angular velocity omega into r and here the radius is r. So this is v. If we substitute it here then you will get m into v square. So v is omega square into r square divided by r. So you will see here r will cancel out
and you can write it like this. So this is the centripetal force. Now suppose if we apply external magnetic field and the external magnetic field is in upward direction, okay, assume that this circular orbit is in xy plane. This is x axis and this is y axis, and the external magnetic field that is along z direction, upar ki direction mein aapka external magnetic field hai. I am writing here, this is vector B is equal to B magnitude into direction is z cap, or you can take it k cap. Then see what will happen. This is a charged particle which is moving in the external magnetic field. So this centripetal force will get changed. In this case, what will be the direction of magnetic force and net centripetal force? We are to calculate this thing, and then we will see what is the change in omega. The change in omega will be the reason for the magnetism of diamagnetic substance. So here see, this centripetal force is in absence of external magnetic field when external magnetic field is zero. So if you subject this pair of electron in external magnetic field, here this is not equal to zero, then I have told you that centripetal force will change. It will decrease or increase depending upon the motion of the electron in the orbit. Okay, so FC dash, this will be equal to the original centripetal force plus minus Fm. I am writing here plus minus because this centripetal force, this force, magnetic force, may be towards the center or it may be away from the center. That's why we have to consider both the directions. So we are putting here plus and a minus, both signs. So let us see. We will see the direction of the magnetic force later. Let us calculate the mathematical calculations. Do mathematical calculations first. The magnetic force Fm, this is given by Q V cross B. So if we take this case, then the magnetic force Fm, this will be equal to, you see what is the charge on the charged particle, this is E, and the velocity of the particle is V, and the strength of external magnetic field, that is B. So if we substitute these values here and solve this equation, then you will find, you see what is FC? FC is m omega square r. So let me put it here, m omega square into r, then you have plus minus Fm. This force is EVB. To main isko likh deta hun, EVB. And this will be equal to, now this is the new centripetal force. This centripetal force is in the presence of external magnetic field. So I have told you that in presence of external magnetic field there will be change in omega. So ab omega jo hai, I can write it, this is omega node. Okay, this is the angular frequency in absence of external magnetic field, and this is omega node square. Okay, and here this will be m omega square into r. So you see here, there is change in angular frequency only. The size of the orbit remain the same, yani ke radius aapki same hai, theek hai, and mass of the electron, that is also same. To ab dekho, ab hum isko solve kar lete hain. And what is omega? Omega ko kya put kar sakte hain aap yahan pe? You can put omega. Omega is omega node, yani ke jo aapki
एंगुलर फ्रीक्वेंसी थी इन एब्सेंस ऑफ एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, प्लस उसमें जो चेंज आया है दैट इज डेल्टा ओमेगा, मैंने मान लिया, एंड दिस डेल्टा ओमेगा दिस इज स्मॉल। अच्छा, अब ये स्मॉल क्यों कंसिडर कर रहे हैं? बिकॉज डेफिनेशन में आप स्टडी करते हैं डायमैग्नेटिज्म, डायमैग्नेटिज्म दिस इज ए वीक फिनोमिना, वीक फिनोमिना, बिकॉज व्हेन यू पुट ए डायमैग्नेटिक मटेरियल इन एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड इट गेट रिपेल्ड फीबली, यानी कि फोर्स ऑफ रिपल्सन जो है वो ज़्यादा नहीं है, वो स्मॉल है। ओके, सो दिस ओमेगा दिस इज ऑल्सो स्मॉल। ओके, सो इफ़ यू सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ ओमेगा हेयर देन यू विल गेट एम इंटू ओमेगा स्क्वेयर, एंड ओमेगा इज वट, ओमेगा नोड प्लस डेल्टा ओमेगा स्क्वेयर इंटू आर, एंड दिस विल बी इक्वल टू एम ओमेगा नोड स्क्वेयर इंटू आर प्लस माइनस ई वी बी। ओके, अब यहाँ पे v की जगह आप क्या पुट कर सकते हैं? यू कैन सब्स्टिट्यूट ओमेगा इंटू आर। ओके, नाउ कम हेयर, इफ यू ओपन अप दिस फॉर्मूला दिस इज ए प्लस बी स्क्वेयर, सो इट विल बी ए स्क्वेयर प्लस बी स्क्वेयर प्लस टू ए बी, एंड द इक्वेशन विल बिकम एम इंटू ओमेगा स्क्वेयर प्लस डेल्टा ओमेगा स्क्वेयर प्लस 2 ओमेगा इंटू डेल्टा ओमेगा, एंड दिस विल बी इक्वल टू एम ओमेगा नोड स्क्वेयर इंटू आर, एंड देन प्लस माइनस ई वी, और वी की जगह आपने पुट कर दिया ओमेगा नोड इंटू आर इंटू बी। ओके, सो दिस इज द value which you will put here, and if you solve it then you will get m omega node. Okay, this is omega node, this is also omega node square into r, छोड़ दिया आपने यहाँ पे, देखिए ये देखिए r भी है यहाँ पे, तो r r is here and this is r plus m then delta omega square into r plus m 2 m omega node and delta omega into r. Okay, and this is equal to m omega node square into r, and then plus minus you have e omega node into r into external magnetic field that is b. So this is how you will solve it. Now we have taken delta omega to be small, to agar ye small hai to iska jo square hai wo aur bhi small hoga aur isko aap neglect kar sakte hain. Okay, now you see this factor is same on both side, so this factor will cancel out aur ye aapne neglect kar diya. Now you are left with this factor only, so I will write it. I have 2m omega node and then you have delta omega, और यही आपको find out करना है into r, ये वाला, and this is equal to plus minus e into omega node into r into external magnetic field. Okay, now omega node is on both side, इसको भी कैंसिल कर दें, एंड आर आर इज ऑल्सो ऑन बोथ साइड, ये भी कैंसिल हो गया, एंड वी आर टू फाइंड दिस वैल्यू, सो डेल्टा ओमेगा द चेंज इन एंगुलर फ्रीक्वेंसी दैट इज प्लस माइनस ई डिवाइडेड बाई 2m डिवाइडेड बाई 2m इंटू वट बी, सो दिस इज द चेंज इन ओमेगा। तो क्लास आपने ओमेगा फाइंड आउट कर लिया, अब ये कैसे फाइंड आउट किया है अगर समझ नहीं आया है तो यहाँ तक दोबारा देख लें। अभी मैं आपको बताऊँगा कि ये जो डायरेक्शन है, डायरेक्शन ऑफ फोर्स, ये कैसे एंगुलर फ्रीक्वेंसी को चेंज करती है, ठीक है। अब देखिए, मान लो मेरे पास एक रोप है और मैंने उसके वन एंड पे एक स्टोन को टाई कर लिया और मैं उसको सर्कल में रोटेट करता हूँ, ठीक है।
तो अगर मैं फोर्स यूनिफॉर्म लगाता रहूँगा तो जो स्टोन का सर्कुलर वेलोसिटी है दैट विल रिमेन सेम, और अगर मैं उसको ज़्यादा स्पीडली ज़्यादा फोर्स लगाऊंगा उसके ऊपर तो वो स्पीड अप हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मैं सेंट्रीपिटल फोर्स बढ़ा रहा हूँ ना तो जो पार्टिकल है स्टोन है वो भी स्पीड अप हो जाता है, स्पीड अप हो जाएगा तो उसकी एंगुलर वेलोसिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। और अगर मैं उसको लूज छोड़ दूंगा, मैं उसको धीरे धीरे रोटेट करूंगा तो उसकी एंगुलर वेलोसिटी जो है वो भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। तो बेसिकली हमें पता लगा कि जो एंगुलर वेलोसिटी है दैट इज़ फंक्शन ऑफ दैट इज़ रिलेटेड टू सेंट्रीपिटल फोर्स, ठीक है। तो अब हमें ये देखना है किस केस में सेंट्रीपिटल फोर्स बढ़ रहा है और किस केस में सेंट्रीपिटल फोर्स घट रहा है, तो उसको एक डायग्राम के थ्रू हम स्टडी करेंगे, समझेंगे चीज़ को। अब सिंप्लिसिटी के लिए हमने ऑर्बिट को कैसा मान रखा है, वी हैव टेकन द ऑर्बिट सर्कुलर, ओके, दिस इज द पाथ ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड हेयर इज द इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन इज ए नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल, तो इसके ऊपर माइनस ई चार्ज है एंड इट इज अट्रैक्टेड बाई द पॉजिटिव चार्ज ऑफ न्यूक्लियस, जिस फोर्स को आप क्या बोलते हैं, एफ सी, सेंट्रिपिटल फोर्स, ठीक है। दिस इज व्हाट इन एब्सेंस ऑफ एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, ओके, एंड व्हेन एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड इज नॉन जीरो, अब इसको नॉन जीरो कर दिया हमने, यानी कि आपने इस ऑर्बिट को एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया, ओके। नाउ व्हाट विल हैपन, अब देखते हैं डायरेक्शन, डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, यू सपोज डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इज आउटसाइड द बोर्ड, आपकी तरफ है, ठीक है, यानी कि ऊपर आपकी तरफ, ठीक है। तो अब ये देखिए, अगर अब मुझे चार्ज पार्टिकल है इलेक्ट्रॉन और मैग्नेटिक फील्ड भी प्रेजेंट है तो इसके ऊपर मैग्नेटिक फोर्स भी लगेगा, एफ एम लगेगा, और इस एफ एम की डायरेक्शन देखनी है, ये सेंट्रिपिटल फोर्स को सपोर्ट कर रहा है या इसके अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है। तो एफ एम दिस इज गिवन बाई क्यू वी क्रॉस बी, ठीक है, क्यू वी क्रॉस बी, दिस इज द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फोर्स। इन दिस केस द चार्ज पार्टिकल इज हैविंग चार्ज माइनस ई एंड इट्स वेलोसिटी इज वी एंड द मैग्नेटिक फील्ड इज बी एंड डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज टुवार्ड्स योर फेस आउटसाइड द बोर्ड एंड द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फोर्स विल बी इन दिस केस, suppose the direction of motion of electron is this, here the electron is orbiting in anti-clockwise direction, ऐसे घूम रहा है, तो इस point पे जो velocity होगी that is given by the tangent, okay, और इस point पे magnetic field किधर है, आपकी तरफ है, ठीक है। तो v cross b, first vector ऊपर है velocity, v cross b, v क्रॉस b, अब सेकेंड वेक्टर की साइड कर्ल करेंगे कीपिंग थंब इरेक्टेड, तो एफ एम की डायरेक्शन क्या आ गई, इधर आ गई, ठीक है, बट नेगेटिव भी लगा हुआ है आगे, माइनस भी है, तो इसका मतलब डायरेक्शन किधर होगी, इस साइड होगी, ओके। सो इन दिस केस द मैग्नेटिक फोर्स एफ एम दिस विल बी टुवार्ड्स द सेंटर, तो नेट फोर्स, नेट सेंट्रीपिटल फोर्स कितना हो गया यहाँ पे, नेट सेंट्रीपिटल फोर्स इन द प्रेजेंस ऑफ मैग्नेटिक फील्ड एफ सी डैश, दिस विल बी एफ सी प्लस एफ एम एंड दिस इज टुवार्ड्स द सेंटर, दिस इज द सेंटर, ओके, टुवार्ड्स द सेंटर है तो मैं इसको लिख दूंगा माइनस आर कैप, सेंटर की साइड है, रेडियस वेक्टर के अपोजिट है, समझ पा रहे हो। और अगर मान लो दूसरा केस ले हम, तो दूसरे केस में मान लो यही इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, एंड द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड विल बी सेम, आपके फेस की साइड है, और दूसरे वाला इलेक्ट्रॉन है क्योंकि पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, और दूसरा इलेक्ट्रॉन मान लो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रिवॉल्व कर रहा है, तो फिर क्या होगा, अब ये देखिए, ये मान लो आपका ऑर्बिट है, ओके, एंड द इलेक्ट्रॉन इज रिवॉल्विंग इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, तो वेलोसिटी वेक्टर की ये डायरेक्शन हो गई आपकी, ओके, एंड दिस इज द सेंटर, और इधर आपका सेंट्रिपिटल फोर्स लग रहा है, ये आपका एब्सेंस ऑफ एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में भी लगेगा, ठीक है। अब हमें अगर मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो
आपको मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन फाइंड आउट करनी है। तो एफ एम दिस इज माइनस, इलेक्ट्रॉन का केस है, माइनस ई वी क्रॉस बी। अगर आप इसकी डायरेक्शन फाइंड आउट करेंगे तो ये डायरेक्शन देखो क्या होगी। अब देखिए फर्स्ट वेक्टर कौन सा है, वेलोसिटी वेक्टर, और सेकंड वेक्टर कौन सा है, मैग्नेटिक फील्ड जो कि आपकी साइड है। तो अगर आप इसकी डायरेक्शन फाइंड आउट करेंगे तो देखो फर्स्ट वेक्टर इज वी एंड द सेकंड वेक्टर इज ऊपर की साइड है, ठीक है ना। सो वी क्रॉस बी, ये डायरेक्शन उधर आई बट नेगेटिव साइन भी है, तो इनकी डायरेक्शन आपकी किधर आ गई, इस साइड आ गई। तो इस वाले केस में हमारा जो मैग्नेटिक फोर्स है उसकी डायरेक्शन रेडियस वेक्टर के अलोंग होगी। रेडियस कहाँ से मेजर करते हैं, सेंटर से, तो ये डायरेक्शन इधर सेंटर से अवे, दिस इज अलोंग द रेडियस वेक्टर, ठीक है, ये रेडियस वेक्टर के अपोजिट है। ओके, सो इन दिस केस यू विल सी दैट एफ एम इज अपोजिट टू सेंट्रिपिटल फोर्स, एंड इन द प्रीवियस केस व्हेन इलेक्ट्रॉन वाज रिवॉल्विंग इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन मैग्नेटिक फोर्स सपोर्ट सेंट्रिपिटल फोर्स। तो इस वाले केस में नेट सेंट्रिपिटल फोर्स क्या हो रहा है, एडअप हो रहा है, बढ़ रहा है, और इस वाले केस में मैग्नेटिक फोर्स सेंट्रिपिटल फोर्स को के अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है। तो यहाँ पे सेंट्रिपिटल फोर्स, नेट सेंट्रिपिटल फोर्स क्या होगा, डिक्रीज होगा, और उस वाले केस में बढ़ेगा। ओके, तो यहाँ पर इस वाले इलेक्ट्रॉन के लिए विच इज रिवॉल्विंग इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, वहाँ पे फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और इसमें जहाँ पे सेंट्रिपिटल फोर्स कम हो रहा है वहाँ पर फ्रीक्वेंसी क्या होगी, घट जाएगी। ओके, और कितनी फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी में एंगुलर वेलोसिटी में फ्रीक्वेंसी में जो भी चेंज आएगा दैट इज गिवन बाई दिस फ्रीक्वेंसी, दिस रिलेशन, और इसको बोलते हैं लार्मर फ्रीक्वेंसी फॉर्मूला। सो क्लास वी हैव सीन द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फोर्स एंड वी हैव कैलकुलेटेड द चेंज इन फ्रीक्वेंसी, एंगुलर वेलोसिटी, एंगुलर फ्रीक्वेंसी ऑफ वन इलेक्ट्रॉन विच इज गिवन बाई दिस फॉर्मूला। नाउ वी आर डूइंग डायमैग्नेटिज्म एंड डायमैग्नेटिक सबस्टांसिस हैव पेयर्ड इलेक्ट्रॉन। ओके, सो टू इलेक्ट्रॉन्स आर हेयर, ठीक है, एंड द इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व इन द ऑर्बिट, इट बिहेव लाइक, इट क्रिएट ए करंट लूप हुज मैग्नेटिक मोमेंट म्यू एम दैट इज गिवन बाई ई बाई टू एम इन टू एल, एंड एल इज एंगुलर वेलोसिटी, एंगुलर मोमेंटम। ओके, सो इफ यू पुट द वैल्यू ऑफ एंगुलर मोमेंटम, एंगुलर मोमेंटम एल, दिस इज ए वेक्टर क्वांटिटी, इट इज गिवन बाई आर क्रॉस पी। ओके, इफ यू टेक मास ऑफ इलेक्ट्रॉन एम एंड इट्स वेलोसिटी वी, देन दिस रिलेशन विल बी एम वी आर, और वी की जगह क्या पुट कर सकते हैं यहाँ पे, ओमेगा, ओमेगा की टर्म में रिलेशन पुट करें अगर, तो हमारे पास आ जाएगा एम ओमेगा इंटू आर स्क्वेयर। ओके, तो देखिए जब आप एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो जो ओमेगा है वो चेंज हो जाता है, ठीक है, और अगर आपको उस एंगुलर मोमेंटम में चेंज की वजह से आपका जो मैग्नेटिक मोमेंट है उसमें भी क्या आ जाएगा, चेंज आ जाएगा, ठीक है। तो सिंपली अगर उस चेंज को आपको फाइंड आउट करना है तो मैं यहीं से इस इक्वेशन से फाइंड आउट कर लेता हूँ। तो देखिए वन इलेक्ट्रॉन का, वन इलेक्ट्रॉन का मैग्नेटिक मोमेंटम है जो, दैट इज इक्वल टू, यू सी दिस इज एम ओमेगा इंटू आर स्क्वेयर। ओके, एंड द चेंज इन मैग्नेटिक मोमेंट डेल्टा म्यू एम, दिस विल बी इक्वल टू एम इंटू डेल्टा ओमेगा इंटू आर स्क्वेयर। देखिए मैं आपको पहले बता चुका हूँ डायमैग्नेटिज्म दिस इज ए वीक फिनोमिना, ओके, वीक फिनोमिना, सो देयर विल बी नो एनी चेंज इन शेप ऑफ द ऑर्बिट। तो रेडियस आपका सेम है, मास है वो भी सेम लेना है, और ओमेगा में आपका चेंज आ रहा है। तो अब मैग्नेटिक मोमेंट कितना चेंज हुआ है एक इलेक्ट्रॉन का, वो कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, यहाँ पर आप डेल्टा ओमेगा की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे, ठीक है। सो दिस विल बी इक्वल टू एम इंटू आर। ओके क्लास, वी हैव लेफ्ट वन फैक्टर हेयर एंड दैट इज ई बाई टू एम, सो हेयर वी हैव
e by 2m, this is e by 2m into l, l is m into omega into r square. You see here m will cancel out, so this relation will become equal to e by 2 into, now we are finding change, so I will write here delta omega into r square. Okay, so if we substitute value of delta omega, it will be e by 2 into e by 2 m e by 2 m into b into r square. So class, this is how you will find the change in momentum, magnetic moment of one electron, and in diamagnetic substance we have paired electron, so two electrons are here. So if you find the total change, or you can take idea from here, plus minus is here, so this is on plus side and minus side. If you see the total gap, then it will come out to be 4 paired electron delta mu m. This will be twice of this change, okay, twice of this change, and it will be e square into b into r square by 4m. Okay, it will cancel out and you are left here with 2 only. So class, this is the change in magnetic moment of one pair of electron. You keep in mind here I have used same symbols here, so let me put here dash, because this is for single electron, and for the pair this is the change in magnetic moment. Okay, now if we suppose in the sample of diamagnetic material, if n is the number density of electron, then what will be the, n is the number density of the electron in the outermost orbit, so the number of pairs will be equal to n by 2, क्योंकि देखिए पेयर दो इलेक्ट्रॉन का होता है, ठीक है, तो अगर n इलेक्ट्रॉन्स हैं आउटर मोस्ट ऑर्बिट में, n इज द डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन द आउटर मोस्ट ऑर्बिट, देन द नंबर ऑफ पेयर्स विल बी n by 2, ओके, एंड हेयर द चेंज इन मैग्नेटिक मोमेंट ऑफ वन पेयर, दैट इज दिस मच. सो इफ वी फाइंड दिस इंड्यूस्ड, आई विल यूज द वर्ड हेयर, इंड्यूस्ड मैग्नेटिक मोमेंट पर यूनिट वॉल्यूम, दैट इज गिवन बाई आई, एंड इट विल बी इक्वल टू एन बाई टू टाइम्स ऑफ डेल्टा म्यू एम. ओके, सो नाउ वी विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ डेल्टा म्यू एम. सो आई हेयर विल बी इक्वल टू एन बाई टू टाइम्स ऑफ ई स्क्वेयर इंटू आर इंटू बी, आर स्क्वेयर इंटू बी डिवाइडेड बाई 2m, एंड फाइनली द इंड्यूस्ड मैग्नेटिक मोमेंट पर यूनिट वॉल्यूम विल बी इक्वल टू ई स्क्वेयर आर स्क्वेयर इंटू एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड नंबर डेंसिटी ऑफ पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स डिवाइडेड बाई 4m. सो क्लास, हेयर वी हैव सीन दैट दिस I is equal to this factor, and
you see here the induced magnetic moment is, if you write it in terms of in vector form, then delta mu m, this will be minus E square R by R into R square into B by 2m, and there will be negative sign here. Okay, because this magnetism is opposite to the external magnetic field. Induced magnetism is opposite to the applied magnetic field, और इसलिए इनमें repulsion होता है. ठीक है, diamagnetic substance feebly repelled when placed in external magnetic field. तो अगर मैं इसको vector form में लिखता हूँ तो यहाँ पर एक minus sign भी आ जाएगा. ठीक है, here will be a negative sign. Okay, now if we substitute the value of B here in terms of intensity of magnetizing force, which is mu node into H, okay, then the relation for I will become equal to minus number density of paired electrons E square into R square into B की जगह value put कर दी mu node into H and divided by 4 mass of 4 times of mass of electron. From here you see that I is directly proportional to H. इसका मतलब ये हुआ अगर आप magnetizing force को बढ़ाओगे तो induced इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन है जो वो भी आपका क्या होगा, इंक्रीज होगा. ठीक है, एंड इफ़ यू कंपेयर इट विद फॉर्मूला ऑफ ससेप्टिबिलिटी, देन मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी विच इज़ गिवन बाई आई बाई एच, एंड इफ़ यू कैलकुलेट दिस फॉर डायमैग्नेटिक सब्सटेंस यू कैन राइट इट आई is equal to susceptibility of diamagnetic substance into H, and write it in vector form, it will be this much. And if you compare these two formula, then you will find that this susceptibility is given by this relation, and this is minus n E square R square into mu node divided by 4m. Okay, so from here we see that, so class, here we have seen the susceptibility of diamagnetic substance, this is negative. Okay, one more thing we need to note here is that there is no any temperature factor here. So we can say the susceptibility of diamagnetic materials are independent of temperature. यानी कि अगर हम temperature को change करेंगे तो जो diamagnetic behavior है substance का उसके ऊपर कोई भी effect नहीं पड़ेगा. So this is the theory which is based on the motion of the electron in the orbit. Okay, and this was given by Langevin, so this is known as Langevin's theory of diamagnetic substances.